यहाँ पर जी हमारी गाड़ी का काम हो गया है और अभी हम जा रहे हैं, इसका वो पाइप ठीक हो गया तो अभी हम जा रहे हैं घर की तरफ। ये हमारे पीछे जो ये नेस्टो मार्केट है, ये हम लेके आए पाइप और ट्रकों की वर्कशॉप से। आज जी हम आए हुए हैं सनैया में गाड़ी ठीक कराने के लिए और बिलाल यहाँ पे गाड़ी चला रहा है और ये बिलाल ड्राइव कर रहा है और मैं पीछे बैठा हूँ, साथ में खालिद है। और हमारी गाड़ी जिली जो है वो ख़राब हुई हुई है। नहीं जोलना أنت شيل هذا الجيمس وروح. لا أنت موجود سيارة؟ موجود سيارة. بس أنا صناعية، أنا زحمة نروح مشي أحسن. والله زحمة يقول واحد ساعة. وليش الدباب؟ ये अभी हम वर्कशॉप में पहुंच चुके हैं और ये अब्दुल खालिक की वर्कशॉप है और अभी हम जाते हैं अब्दुल खालिक के पास। इतने तो बम खुली जावे। ये हम लेके आए पाइप और ट्रकों की वर्कशॉप से, क्योंकि ये सारा जिली है और इसका किधर से ये सामान नहीं मिलता। ये एक पाइप था और ये हम ट्रकों वाली दुकान से लेके आए हैं। वो भी अब्दुल खालिक जो है वो इसकी तरतीब करेगा। बिलाल क्या कर रहे हो? फोटो खींच लिया इसका? नहीं, फोटो खींचने की लोड़ है। अच्छे के न यार, ओ यार फोटो खींचने की लोड़ है दादा। एजू ही बात है कि ना फोटो छेकन बस बस इतना ही आसान बहु छेकन ना बात ना वीडियो जब आएंगे तो क्या है छेकन फोटो वीडियो साफ करके। हाँ छका क्या पता यार कितने कपड़े पाए पर ये जी बाहर गर्मी थी और मैं अंदर आ गया था, एसी लगा हुआ था और मैं इधर देख रहा था बिलाल को कि वो क्या कर रहा है, लेकिन उससे वो जो टायर खोलने वाले पाना है वो फिट नहीं हो रहा था। फिर मैं दोबारा गया हूँ उसके पास बाहर। यहाँ पर जी हमारी गाड़ी का काम हो गया है और अभी हम जा रहे हैं, इसका वो पाइप ठीक हो गया तो अभी हम जा रहे हैं घर की तरफ और देखते हैं रास्ते पे कोई और काम हो या ना हो। जी मैं भी पहुंच आया हूँ, ये मलक फैसल स्टेडियम है, अमीर मलक फैसल। और इसके आगे है मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पे मलक अब्दुल्ला पार्क है। ये स्टेडियम है अमीर मलक फैसल बिन अब्दुल अजीज़ और इससे आगे जो है ये आ जाता है मलक अब्दुल्ला पार्क। और जो अभी पार्क बन रहा है मलक सुलेमान, वो बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही बड़ा पार्क और बहुत ही, जिसे वही बात है कि तकरीबन 60-70 किलोमीटर की रेंज में वो बना रहे हैं। और ये मलक अब्दुल्ला पार्क आ गया है, इसका 11 रियाल जो है वो टिकट है अंदर जाने का। ये और इधर ही साथ में जो है हमारे राइट साइड पे नेस्टो मार्केट और नेस्टो इंडिया की जो मार्केट है वो, उस पर काफ़ी वगैरह डिस्काउंट वगैरह चल रहा होता है। ये जी मलक फैसल मलक अब्दुल्ला पार्क है। ये हमारे पीछे जो है ये नेस्टो मार्केट है और अभी हम जा रहे हैं घर की तरफ। नेस्टो से कुछ लेना वेना नहीं था, लेकिन चले। ये जी हदीका आ गया है हैवानात, ये जानवरों का और परिंदों वाला पार्क है। इसके अंदर जानवर वगैरह सारी चीज़ें हैं। इसका भी 11 रियाल टिकट है अंदर जाने का। ऊपर आप देख रहे हैं हाथी वगैरह और शेर और ज़राफ़ा और ये सारी चीज़ें बनी हुई हैं। और अभी धूप है इस वजह से रश नहीं तो शाम को यहाँ पे काफ़ी रश होता है। गर्मी की वजह से अभी इतना ख़ास रश नहीं है। ये देखें छतरियाँ और टोपे वगैरह बेच रहे हैं जिस तरह पाकिस्तान में। सनैया से जी वापस आने के बाद हमने पढ़ी अल्हम्दुलिल्लाह नमाज, और नमाज पढ़ने के बाद ये हमारा हो गया खाना रेडी। और ये रास्ते पे एक हमें फाख्ता मिल गई थी, इधर बैठी हुई थी, गर्मी से निडाल हो गए तो मैं इसको भी उठा के ले आया हूँ इधर। और
तो ये बिलाल अभी डाल रहा है माशाल्लाह मटन पुलाव, मंदी भी इसको कहा जाता है।